अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज का वीडियो है पलकर इसका मोटर स्टार्ट नहीं हो रहा है, चेक करेंगे, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। स्टार्ट करेंगे। नहीं हो रहा है, सेल्फ लोड ले रहा है। सेल्फ खोल के चेक करते हैं। देखो, चेक करते हैं सेल्फ। ठीक नहीं है, लोड ले रहा है सेल्फ। इसको खोल के देखते हैं। सही है। देखो, अभी आर्मेचर शॉर्ट चेक करेंगे। देखो, लाइट लगा हुआ उसमें नहीं है। देखो, ये डायरेक्ट है, लेकिन इसमें जल रहा है। बॉडी में टेस्ट करने में जलता है। देखो, इसमें ये जल रहा है। आर्मेचर ओके है, शॉर्ट नहीं है। अभी कॉइल चेक करते हैं। देखो, साफ नहीं है। टेस्ट में पता होगा कि जलता है, साफ नहीं है। कॉइल ओके, तो साफ नहीं है। देखो, ये सोल्डरिंग करना पड़ेगा इसको। दोस्त कनेक्शन करता है, पूरा सोल्डरिंग कर देते हैं टाइट। देखो, एलडीएस कनेक्शन था, सब सोल्डरिंग किया है। अभी कट कर देते हैं। रॉकर, ब्रश कवर, लॉक बैठा देते हैं। सेट कर दिया, सेट कर देते हैं सेल्फ।
इसके लिए इस बार लगा देते हैं। लगा के अभी तार लगा देते हैं और एक तार इसमें मेन तार, बैटरी का केबल लगा दिया हूँ। बैटरी तार लगा देते हैं। हो गया टाइट करके फिर देखते हैं। बिस्मिल्लाह। देखिए माशाल्लाह सही हो गया। इंशाल्लाह सही हो गया। वीडियो पसंद आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।